दोस्तों, यह है भुई आंवला, जो कि लीवर के मरीज़ को पीस के पिलाया जाता है। इसके दो प्रकार है। एक तो इन्हें आप घोट लें, इन्हें पूरा पीस लें, पीस के फिर इनकी गोलियां बना के धूप में सुखाते हैं। ये जो बीज दिख रहे हैं आपको, ये बीज और पत्ते, इनकी जो ये डंठल से इनको हटा देना। ये लीवर का किसी भी प्रकार का मरीज़ हो, उसको ये पिलाएं 3-4 महीने तक, आपको फ़र्क नज़र आएगा। दोस्तों, ये भी ध्यान रखें, अगर आप इसको खिलाते हैं पिलाते हैं तो इसको खाली पेट ही लें। इससे लीवर जल्दी हील होगा